लोग कीचड़ से बचकर इसलिए चलते हैं कि उनके कपड़े गंदे न हो, और कीचड़ को इस बात का घमंड हो जाता है कि लोग उससे डरते हैं। ठीक वैसे ही कुछ लोग जिंदगी में होते हैं जो ये समझ बैठते हैं कि लोग उनसे डरते हैं। उन्हें नहीं पता कि लोग डरते नहीं, बस खुद को गंदा होने से बचा रहे होते हैं। क्योंकि उनकी संगत में डर नहीं, सिर्फ बदनामी होती है, सम्मान नहीं, सिर्फ बदबू फैलती है। और उनका साथ हमारे काम को ऊंचा नहीं बल्कि नीचे खींचकर कीचड़ में मिला देता है। हर दूरी डर की नहीं होती, कुछ दूरी आत्मसम्मान की होती है।